हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे फेंसिडिल सिरप के बारे में जो नया पैक में आया है। अब जानेंगे इसके बारे में और इसका यूज जानेंगे, डोज जानेंगे और साइड इफ़ेक्ट जानेंगे और सावधानियां जानेंगे। बन रही है वीडियो में लास्ट तक, वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इसी तरह से वीडियो बनाते हैं मेडिसिन के बारे में। आइए बात करते हैं फेंसिडिल सिरप के बारे में। तो यह 100 ml का बोतल आता है और यह एबॉट कंपनी इसको बनाता है और 115 रुपये MRP है, आपको मिल जाएगा मार्केट में। बात करें इसमें कंपोजिशन का तो डेक्सोमेथ्रोफेन हाइड्रोक्लोराइड जो कि 10 mg में है और क्लोरफेनारएमीन मेल्टेड 2 mg में अवेलेबल है। डेक्सोमेथ्रोफेन जो कि एंटी टिश्यू ड्रग है, ये कफ को सप्रेस्ट कर देता है जिससे कि खांसी ठीक हो जाता है। और क्लोरफेनारएमीन जो कि एंटी हिस्टामिन ड्रग है, यह हिस्टामिन के एक्शन को ब्लॉक कर देता है जिससे कि हमारे शरीर में एलर्जी रिएक्शन ठीक हो जाते हैं। आइए बात करते हैं इसका यूज। तो यह सूखी खांसी में दिया जाता है और गले में खराश हो गया उसमें दिया जाता है और एलर्जी रिएक्शन जैसे शरीर में नाक बहती हो, आँख से पानी आता हो, छींक आता हो, गले में इरेक्शन महसूस होता हो और नाक बंद हो गया, एक नाक दूसरा नाक खुला है, जाम हो जाता है, इन सब में दिया जाता है फेंसिडिल सिरप। आइए जान लेते हैं इसका डोज कितना है फेंसिडिल DX सिरप का। तो यह एडल्ट 10 ml दिन में 3 टाइम ले सकता है और 5 से 12 साल वाले बच्चे 5 ml दिन में 3 टाइम ले सकते हैं। इसके लेने के बाद पानी नहीं लिया जाता है और कुछ खाया नहीं जाता है 15-20 मिनट तक, कि गले में रहेगा तो अच्छा काम करेगा। और इसके साथ सुबह शाम गर्म पानी लें तो अच्छा फ़ायदा मिलेगा। ये था यूज फेंसिडिल सिरप का। अब जान लेते हैं इसका साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकता है। तो इसको लेने से हाथ पैर में कपकपाहट महसूस हो सकता है और चक्कर आ सकता है, धुंधलापन दिखाई दे सकता है और एलर्जी रिएक्शन दिखाई दे तो आपको ये सूट नहीं कर रहा, बंद कर दें और अपने डॉक्टर से जरूर बोलें। ये तो साइड इफेक्ट सावधानी का बरतना चाहिए। तो अगर इसे लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर जो सलाह ले लें तब लें। और ये शुगर फ्री नहीं है, शुगर वाले पेशेंट इसको ना लें। और इसको अगर कोई लंबे समय से कोई दवा ले रहा है तो उसको ना दें, एक बार अपने डॉक्टर से पूछ के तब दें। ये था फेंसिडिल सिरप के बारे में जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर दें क्योंकि इसी तरह से मेडिसिन के बारे में वीडियो बनाते हैं। धन्यवाद।